अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक माई चैनल। टुडे एक मैं ट्रक चेक कर रहा हूँ ओमान का, ओमान TGA 2005-6 मॉडल। जाल टेस्ट V9 मैंने लगाए हुए। अलियोम नफास स्यारा वाद ओमान। हज़ा मुश्किल मा आएगी स्टार्ट। ट्रक स्टार्ट नहीं हो रहा है जी। ट्रक में इशू ये है कि ट्रक का फ्यूल प्रेशर बहुत लो है। ट्रक में फ्यूल प्रेशर का मसला है, फ्यूल पंप लो है। ट्वेंटी 4 वोल्ट बैटरी शो हो रही है। هي سيارة في مشكلة مان مرسيدس بسات شاحنات. ارسل أنا نمبر واتساب، أنا واتساب نمبر موجود معاك أنا فيديو. Anybody need online training how to diagnose for trucks and heavy equipments, and any brother need heavy duty equipments tools, contact me my WhatsApp. We have all diagnostic tools: Caterpillar, Volvo, Cummins, Scania truck, Mercedes, and we have JAL test made in Spain. Any brother need tool, heavy equipments and training, contact me in my WhatsApp. No أنا أشوف هذا إيش فاس كود بريشر فيول لاين لو بريشر سيركت. هذا فيول بريشر ما في برابر. الآن أنا أشوف ABS بريك. किसी भी भाई को ये जाल टेस्ट V9 टूल चाहिए और अदर मॉडल वाइज टूल चाहिए, वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। ये मेजरमेंट है। जाल टेस्ट एक अच्छा टूल है डायग्नोस्टिक के लिए। एंड एनी ब्रदर को कोई मॉडल वाइज टूल चाहिए मर्सिडीज़, वाल्वो, स्कैनिया का, वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। और किसी भाई को ट्रेनिंग चाहिए वो भी मुझसे रब्ता कर सकते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन फेस टू फेस। अभी हम डायग्नोस करते हैं FFR। कैलिब्रेशन एक्चुएट कंपोनेंट है, पैरामीटर है। पैरामीटर में हम इसका व्हीकल स्पीड लिमिट चेंज कर सकते हैं। अभी हमें चेंज करनी नहीं है, नहीं करते। अभी जाएंगे हम बॉडी कंट्रोलर में। من عمان أي في مشكلة بس عند شاحنات trucks heavy معدات contact me my WhatsApp number. ट्रक में फ्यूल पंप का इशू है जी। हमने पाइप लूज़ किया है मैकेनिकल तरीके से, प्रेशर नहीं आ रहा है और कंप्यूटर में भी तकरीबन 12 बार बता रहा है। मैक्सिमम ये 200 बार होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, अल्लाह हाफ़िज़। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एंड मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं अपना नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।